ਹਮੇਸ਼ਾ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮਾਈ ਫੇਵਰੇਟ ਮੋਇਸਚਰਾਈਜ਼ਰ ਵਿੱਚ ਇਸ ਫੈਮ ਬਾਇਡਾਮਾ ਇਹ ਲਗਾਵਾਂਗੇ ਅਸੀਂ। ਮੈਂ ਹੁਣੇ ਹੁਣੇ ਹਲਕੇ ਜਿਹੇ ਅਪਰ ਲਿਪਸ ਆਪਣੇ ਯੂ ਨੋ ਕਲੀਨ ਕੀਤੇ, ਤਾਂ ਮੈਂ ਕੋਈ ਵੀ ਟੋਨਰ ਨਹੀਂ ਲਗਾ ਰਿਹਾ। ਆਮ ਜਸਟ ਗੋਇੰਗ ਟੂ ਪੁੱਟ ਮਾਈ ਮੋਇਸਚਰਾਈਜ਼ਰ। ਅੱਜ ਪਤਾ ਨਹੀਂ, ਮੇਰੀ ਸਕਿਨ ਇਜ਼ ਲਾਈਕ ਵੈਰੀ ਡਰਾਈ, ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਡਰਾਈ ਹੋਈ ਹੋਈ ਹੈ, ਅਤੇ ਮੈਂ ਸੋਚਿਆ ਓਇਲ ਲਗਾ ਲੈਂਦੇ ਆਪਣੇ ਫੇਸ 'ਤੇ। ਮੈਂ ਸਾਰੀਆਂ ਲਾਈਟ ਔਨ ਕੀਤੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਅੱਜ, ਅਤੇ ਤੁਸੀਂ ਆਰਾਮ ਨਾਲ ਦੇਖੋਗੇ ਕਿ ਬਹੁਤ ਲੁੱਕ ਨਿਕਲ ਰਿਹਾ। ਸੋ ਫੋਰ ਐਕਸਟਰਾ ਗਲੋ ਮੈਂ ਯੂਜ਼ ਕਰ ਰਹੀ ਹਾਂ ਸਵਿਸ ਬਿਊਟੀ ਦਾ, ਇਹ ਹੈਗਾ ਰੀਅਲ ਮੇਕਅਪ ਬੇਸ ਐਂਡ ਦ ਸ਼ੇਡ ਇਜ਼ N03। ਆਪਾਂ ਲੈ ਲਈਏ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ, ਐਂਡ ਐਮ ਜੀ ਇਹ ਐਲਫ ਲੈ ਲਓ, ਇਹ ਲੈ ਲਓ। ਇਟਸ ਲਾਈਕ ਅ ਪ੍ਰਾਈਮਰ ਓਨਲੀ, ਆਈ ਡੋਂਟ ਰਿਕੁਆਇਰ ਐਨੀ ਪ੍ਰਾਈਮਰ ਬਿਕੋਜ਼ ਮੇਰਾ ਫੇਸ ਆਲਰੇਡੀ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈਗੇ ਆ, ਆਈ ਡੋਂਟ ਹੈਵ ਐਨੀ ਪੋਰਸ ਹਜੇ ਤੱਕ ਦਾ, ਔਰ ਮੇਰਾ ਫੇਸ ਕਲੀਨ ਹੈ, ਇਸ ਲਈ ਮੈਂ ਸਿਰਫ ਇਹੀ ਲਗਾਉਣੀ ਹੈ। ਜਿੰਨੇ ਸਕਿਨ ਡਰਾਈ ਹੈ ਉਹ ਸਕਿਪ ਕਰ ਸਕਦੇ ਪ੍ਰਾਈਮਰ, ਇਟਸ ਲਾਈਕ ਅ ਪ੍ਰਾਈਮਰ ਓਨਲੀ, ਇਟ ਗਿਵਸ ਯੂ ਦੈਟ ਇੰਸਟੈਂਟ ਗਲੋ। ਓਕੇ, ਤੋ ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅਸੀਂ ਕਰਾਂਗੇ ਆਪਣੇ ਫੇਸ ਨੂੰ ਕਰੈਕਟ। ਮਾਈ ਸਕਿਨ ਇਜ਼ ਸੁਪਰ ਸੁਪਰ ਡਰਾਈ, ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਕਰਾਂਗੇ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਓਇਲ ਬੇਸ। ਓਕੇ, ਸੋ ਹੁਣ ਅੱਜ ਮੈਂ ਸਾਰੇ ਸ਼ੇਡਸ ਨਾਮ ਦੱਸ ਰਹੀ ਹਾਂ, ਕੱਲ੍ਹ ਨੂੰ ਕਿਸੇ ਨੇ ਨਹੀਂ ਕਹਿਣਾ ਹੈਗਾ ਮੈਮ ਸ਼ੇਡ ਦਾ ਨਾਮ ਨਹੀਂ ਦੱਸਿਆ ਤੁਸੀਂ, ਸ਼ੇਡ ਦਾ ਨਾਮ ਨਹੀਂ ਦੱਸਿਆ ਤੁਸੀਂ। ਸੋ ਫਿੰਗਰਸ ਨਾਲ ਹੀ ਯੂਜ਼ ਕਰੂੰਗੀ ਬਿਕੋਜ਼ ਮੈਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਅਪਲਾਈ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੀ ਅੱਜ ਮੇਕਅਪ, ਕਿਉਂਕਿ ਡਾਂਸ ਵਾਂਸ ਕਰਨਾ ਹੈਗਾ, ਆਈ ਡੋਂਟ ਵਾਂਟ ਮੈਂ ਮੇਕਅਪ ਮੇਰਾ ਬਹਿ ਜਾਏ। ਸੋ ਮੈਂ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਕਰੈਕਟ ਕਰ ਰਹੀ ਹਾਂ ਅੰਡਰ ਆਈ ਐਂਡ ਮਾਊਥ ਏਰੀਆ। ਗਾਇਸ, ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਬੰਦ ਰੱਖੋ ਕਿਉਂਕਿ ਗਾਣੇ ਆ ਗਏ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ, ਅਤੇ ਫਿਰ ਇਹ ਬੰਦ ਹੋ ਜਾਊਗਾ ਸਾਰਾ ਕੁਛ। ਇਹ ਬਹੁਤ ਔਖਾ ਹੈ, ਕਾਪੀਰਾਈਟ ਲਿਖ ਕੇ ਆ ਜਾਂਦਾ। ਓਕੇ, ਹੈਵ ਡਨ ਦ ਕਰੈਕਸ਼ਨ, ਜਿੱਥੇ ਜਿੱਥੇ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਮੇਰੇ ਥੋੜ੍ਹੇ ਬਹੁਤੇ ਡਾਰਕ ਸਰਕਲਸ ਹੈ, ਮੇਰੇ ਮਾਊਥ ਏਰੀਆ ਦੇ ਇੱਥੇ ਆਹ ਵਾਲੀ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਥੋੜ੍ਹਾ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਡਿਸਕਲਰੇਸ਼ਨ, ਦੈਟਸ ਇਟ। ਓਕੇ, ਸੋ ਅੱਜ ਮੈਂ ਯੂਜ਼ ਕਰ ਰਹੀ ਹਾਂ ਮੇਕਅਪ ਫੋਰ ਐਵਰ ਦੀ ਸਟਿਕਸ ਫੋਰ ਦੀ ਫਾਊਂਡੇਸ਼ਨ, ਔਰ ਯੂ ਕੈਨ ਸੇ ਫੋਰ ਐਵਰੀਥਿੰਗ। ਫਾਊਂਡੇਸ਼ਨ ਲੈ ਲਓ, ਫੋਰ ਹਾਈਲਾਈਟਿੰਗ ਲੈ ਲਓ, ਐਂਡ ਬ੍ਰਸ਼ ਯੂਜ਼ ਕਰ ਰਹੀ, ਫਲੈਟ ਬ੍ਰਸ਼ ਲੈ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ। ਜਸਟ ਅ ਸੈਕਿੰਡ, ਇੰਨੇ ਦੂਰ ਰੱਖੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਬ੍ਰਸ਼ਿਸ। ਸੋ ਮੈਂ ਯੂਜ਼ ਕਰ ਰਹੀ ਹਾਂ ਦੋ ਸਟਿਕਸ, ਵਨ ਇਜ਼ Y245 ਐਂਡ ਵਨ Y245 ਇਜ਼ ਆਲ ਫਾਈਨ ਆਈ ਥਿੰਕ, ਆਹ ਵਾਲਾ ਠੀਕ ਹੈ ਰੰਗ। ਵੈਰੀ ਸੋਫਟਲੀ, ਮੇਰੇ ਬੱਚੇ ਇੰਜੋਏ ਕਰ ਰਹੇ ਬਾਹਰ, ਸੋ ਉਹਦੇ ਲਈ ਇਟਸ ਫਾਈਨ। ਕੋਈ ਹੋਰ ਵਾਜਾਂ ਕੱਢ ਰਿਹਾ ਹੁੰਦਾ ਫਿਰ ਮੈਂ ਮਨਾ ਕਰ ਦਿੰਦੀ। ਓਕੇ, ਬਹੁਤ ਹਲਕਾ ਹਲਕਾ ਸਾਰੀ ਜਗ੍ਹਾ, ਆਈ ਐਮ ਪ੍ਰੈਸਿੰਗ ਇਟ ਐਂਡ ਆਈ ਐਮ ਗੋਇੰਗ ਟੂ ਟੇਕ ਦ ਬਿਊਟੀ ਬਲੈਂਡਰ ਨਾਓ, ਦਿਸ ਇਜ਼ ਆਰ ਬਿਊਟੀ ਬਲੈਂਡਰ, ਔਰ ਅਸੀਂ ਇਹਨੂੰ ਅੱਛੀ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਕਰਾਂਗੇ ਡੈਬ। ਆਵਾਜ਼ ਨਹੀਂ, ਉੱਥੋਂ ਦੇਖਦੀ ਹਾਂ ਮੇਰੀ ਕੁੜੀ, ਉਹਨੂੰ ਬਹੁਤ ਐਕਸਾਈਟਮੈਂਟ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਹਿਣਾ ਪੈਂਦਾ ਮੈਂ ਆਵਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਆਵਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਆਵਾਜ਼ ਨਹੀਂ। ਉਹ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸੋਫਟਲੀ ਮੈਂ ਡਾਰਕ ਕਰਦੀ ਹਾਂ ਆਪਣਾ ਪੂਰਾ ਫੇਸ। ਇਹ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਜਾਣ ਲੱਗਦੀ ਹਾਂ ਉਦੋਂ ਮੈਂ ਮੇਕਅਪ ਟਿਊਟੋਰੀਅਲਸ ਬਣਾਉਣੇ, ਮੈਂ ਸਪੈਸ਼ਲੀ ਰੈਡੀ ਨਹੀਂ ਹੋ ਪਾਉਂਦੀ, ਮੈਨੂੰ ਬਹੁਤ ਆਲਸ ਆਉਂਦਾ ਹੈ। ਓਕੇ, ਸੋ ਫੋਰ ਹਾਈਲਾਈਟਿੰਗ ਪਰਪਸ ਯੂ ਕੈਨ ਗੋ ਵਿਦ, ਮੈਂ ਨੈਚੁਰਲ ਰੱਖਦੀ ਹਾਂ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਹਾਈਲਾਈਟਿੰਗ ਬਿਕੋਜ਼ ਇਹਦੇ 'ਚ ਮੈਂ ਬੇਸ ਵਿੱਚ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਲਿਫਟਡ ਹੀ ਰੱਖਿਆ। ਮੈਂ ਯੂਜ਼ ਕਰ ਲੈਂਦੀ ਹਾਂ ਜਾਂ ਫਿਰ ਟੂ ਫੇਸ ਦਾ ਇਟਸ ਲਾਈਟ ਬੇਜ, ਜਾਂ ਫਿਰ ਮੈਂ ਯੂਜ਼ ਕਰ ਲੈਂਦੀ ਹਾਂ ਜਵਾਨਸ਼ੀ ਦਾ ਆਉਂਦਾ ਹੈਗਾ ਸ਼ੇਡ ਦਿਖਾਉਂਦੀ ਹਾਂ। ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਪੁੱਛਿਆ ਸੀਗਾ ਕੰਸੀਲਰ ਸ਼ੇਡ ਦਿਖਾਓ, ਸੋ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਪੁੱਛਿਆ ਸੀਗਾ ਮੈਮ ਪਿਛਲੇ ਵਾਲੇ ਵੀਡੀਓਜ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੌਣ ਸਾ ਕੰਸੀਲਰ ਹੈ। ਸੋ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਫਰੋਮ ਜਿਵਾਨਸ਼ੀ ਐਂਡ ਦ ਕੰਸੀਲਰ ਨੇਮ ਨੰਬਰ ਹੈਗਾ ਇਟਸ N270। ਇਹ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਸੈਲਫ ਯੂਜ ਲਈ ਸਪੈਸ਼ਲੀ ਰੱਖਿਆ ਹੋਇਆ, ਇਹੀ ਯੂਜ਼ ਕਰਦੀ ਹਾਂ। ਇਟਸ ਵੈਰੀ ਨਿਊਟਰਲ ਟੋਨ, ਮੈਨੂੰ ਪਰਸਨਲੀ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹੋ ਨੈਚੁਰਲ ਯੈਲੋ ਯੈਲੋ ਮੇਕਅਪ ਅੱਛਾ ਲੱਗਦਾ ਹੈ। ਬਾਕੀ ਕਲਾਇੰਟਸ ਦੀ ਡਿਮਾਂਡ ਹੈ, ਕਲਾਇੰਟਸ ਨੂੰ ਅਗਰ ਲਿਫਟਡ ਚਾਹੀਦਾ ਅਸੀਂ ਲਿਫਟਡ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਬਟ ਪਰਸਨਲ ਲੈਵਲ 'ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਇੱਦਾਂ ਦਾ ਹੀ ਪਸੰਦ ਹੈ। ਓਕੇ, ਸੋ ਵੀ ਪ੍ਰਾਗ ਦੇ ਉਹ 'ਚ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਪਹਿਲੇ ਸਾਡਾ ਕੈਂਸਲ ਹੋ ਗਿਆ ਸੀਗਾ, ਔਰ ਇੱਕਦਮ ਹੀ ਕੱਲ੍ਹ ਪਲੈਨ ਬਣਿਆ ਕਿ ਨਹੀਂ ਜਾਵਾਂਗੇ ਜਾਵਾਂਗੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਡੇ ਫਰੈਂਡ ਨੇ ਆਲਰੇਡੀ ਯੂ ਨੋ ਬੁੱਕ ਕਰਵਾਇਆ ਹੋਇਆ ਸੀਗਾ। ਐਂਡ ਗਾਇਜ਼, ਅਰਲੀ ਮੋਰਨਿੰਗ, ਮੇਰਾ ਸਵੇਰੇ ਸਵੇਰੇ 5 ਵਜੇ ਮੇਕਅਪ ਵੀ ਹੈ, ਸੋ ਉੱਥੋਂ ਦੀ ਆਵਾਂਗੇ, ਫਿਰ ਅਸੀਂ 5 ਵਜੇ ਮੇਕਅਪ ਕਰਾਂਗੇ। ਇਹ ਲਾਈਫ ਹੈ ਜੀ ਸਾਡੀ ਮੇਕਅਪ ਆਰਟਿਸਟ ਦੀ, ਸਾਨੂੰ ਮੇਰਾ ਤਾਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਦਾ ਹੀ ਰੋਲ ਹੈ ਯੂ ਨੋ, ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਕਿੱਥੇ ਜਾਣਾ ਉਸ ਤੋਂ ਅਗਲੇ ਦਿਨ ਪੱਕਾ ਮੇਕਅਪ ਹੁੰਦਾ। ਜਿਸ ਦਿਨ ਮੈਂ ਸੋਚਦੀ ਹਾਂ ਮੈਂ ਇੰਜੋਏ ਕਰਾਂਗੀ, ਅੱਜ ਇਹ ਕਰਾਂਗੀ ਵੋ ਕਰਾਂਗੀ, ਮੇਕਅਪ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਪਰ ਉਹ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ, ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ, ਮੇਕਅਪ ਨਹੀਂ ਛੱਡ ਸਕਦੇ ਅਸੀਂ।
सॉरी असं मेकअप नहीं साध सकते. ओके सो कॉन्टोस्टिक ऑलमोस्ट डेड है. ये मेरी फेवरेट है और मैं इवन की पैलेट्स भी यूज़ करती हूँ बहुत सारी. हूँ मेरे बच्चों ने जो जो मेरे अगे रख दिता कि मैं यूज़ कर लो वही यूज़ कर लाँगी असी. ऐसा कुछ स्पेसिफिक नहीं किया उन्होंने. जो जो चीज़ा मेरे अगे रखी हैं वो यूज़ कर रही हूँ. दिस इज़ फ्रॉम फेंटी एंड द शेड इज ट्रफल. एंड मैं सारे शेड्स दसे तू किसी प्रॉब्लम ना हो बाद चो कि मैम तुम शेड नहीं दसिया. और मैं पता चलिया है कि तुम मेरी टॉकिंग वीडियोज़ बहुत ज़्यादा पसंद कर रहे हो. तुम्हें अच्छा लगता है मैं बोली जावा और तुम सुनो मैनू. मैनू भी अच्छा लगता है तुम्हारा गल्ला करना. और बहुत बार ना क्वेश्चन बहुत रिपीटड होंगे मैं तुम नीचे करके देखोगे तो मैं विच विच आंसर देनी हाँ. सो या पर मैं हूँ ना कोशिश करा करनी हूँ मैं जिन्ने क्वेश्चन आते हैं उन्होंने अच्छे तरीके आंसर देव. कई बार ना क्वेश्चन बहुत डीप होंगे ने तो मैं आंसर नहीं दे पाती हाँ. थोड़ा जहा क्वेश्चन कुछ इस हिसाब से पूछो कि छोटे छोटे आंसर दे सकी असी. कई बार इन्ना डीपली असी एक्सप्लेन नहीं कर पाते वर्बली. सो कंटूरिंग इज डन. मैं कितनी शाइन लग रही है मेरे फेस उत्ते. ओके सो लास्ट टाइम मैं यूज़ किया ब्लशर विच जो कि सीगा शी ग्लैम तो. लास्ट टाइम जो मैं ब्लशर यूज़ किया शी ग्लैम तो सीगा. आज मैं यूज़ कर रही हूँ ओ टू तो. एंड ये वाला ब्लशर भी अमेजिंग. इट्स वेरी वेरी बजट फ्रेंडली सब तो पहली गल. ओके सो ब्रश चेंज कर सकते हो. मैं सोच मेरे को इतनी ब्रश फाउंडेशन वाला ही पे. ओके जस्ट गोइंग टू पुट इट ऑन माई हाई पॉइंट चीक्स ना थोड़ा जहा नोज थोड़ा इतने थोड़ा इतने. ओके और उस तो बाद अस करोंगे ब्लेंड. हूँ एक बार ब्लेंड कर देंगे सारा कुछ कॉन्टोर भी ब्लश भी. बार बार नहीं मैं ब्यूटी ब्लेंडर लगाया बिकॉज ऑलरेडी असी जिन्हें प्रोडक्ट लगाया सीगा वो ऑलरेडी कट चुका. एक्सट्रीम लेवल से बार बार ब्लेंडिंग करांगे तो बहुत बार क्या होता प्रोडक्ट उतर सकता है. आज मैं ऊपर दिया भी लाइट्स ऑन रखी हैं सामने वाली भी लाइट्स ऑन रखी हैं ताकि तुम पता चल सके कि नॉर्मल नैचुरल लाइट्स में भी किदा का लगता है मेकअप. वेरी सॉफ्टली और निक भी नाल बस नैक ज्यादा दिखा नहीं वाली मेरी बट स्टिल कर ही लें. ओके सो अखा के नीचे बहुत सारे लोग बोलते मैम लाइन्स अंडर आई लाइन्स मैम अंडर आई लाइन्स मैम अंडर आई लाइन्स वह मैं तुम सारे हल दस दिनी हूँ. सो एम गोइंग टू यूज़ दिस लॉरा मर्सियर शेड. अज मैं थोड़ा जहा लॉरा मर्सियर सोच रही हूँ कला यूज़ कर लैनी हाँ. ओके सो नोज अच्छे तरीके ने ब्लेंड किया अखा नीचे लाइन्स ब्लेंड करो ब्लेंड करो ब्लेंड करो. ओके अगर तुम ब्यूटी ब्लेंडर नहीं यूज़ कर सकते यू कैन टेक एनी ब्रश यू कैन टेक एनी ब्रश अच्छे तरीके ने किया ज़्यादा इधर उधर नहीं देखना उस पर टेक योर ब्रश और ऊपर हल्का जहा लगाया पाउडर एंड सैट योर लाइन्स. सब तो पहले ये काम करो ऑटोमैटिकली जिन्हें लाइन्स नैचुरली घट है उन्होंने केकीनेस भी घट ही आएगी फेस से. और मैं पूरा फेस सेट कर रही हूँ अज ओनली विद द ब्रश. लूज पाउडर लिता ओके हल्का लिता. कई लोगों को ब्यूटी ब्लेंडर यूज़ नहीं करना आता वो लोग दे कैन टेक देयर ब्रश और वो सारा कुछ सैट कर सकते हो कर सकते हो. ओके सो मैनू जरूर इस बार वीडियो के नीचे लिख के भेजना तुम सारे कितों कितों देख रहे हो पाकिस्तान तो हो ऑस्ट्रेलिया तो हो मैं पता कैनेडा वाले भी बहुत ज़्यादा देख रहे हैं साढ़े लुधियाना वाले बहुत ज़्यादा देख रहे हैं यार लुधियाने वाले दिल्ली वाले चंडीगढ़ वाले. सो प्लीज़ जरूर लिख के भेजना. थैंक यू सो मच. एंड मैं सारे कह रही हूँ कि प्लीज़ जो देख रहे सब्सक्राइब भी कर लो यार थोड़ी जी मेहनत लगती है एक साइड साइड तो सब्सक्राइब लिखा होता ए करके मैं भी सारे कर लें भी सू कर लो यार गल है कोई. ओके सो जिससे मैंने पाउडर सेट किया था मैं वही वाला ब्रश ले रही हूँ एंड आई एम जस्ट गोइंग टू ब्रश यूज़ करेंगे हूँ ब्रश यूज़ करेंगे. सो आई एम यूजिंग एक्सपेंसिव वन दिस फ्रॉम डियोर ए पिंक कलर होता है पावर ले लें और वेरी सॉफ्टली आई एम जस्ट गोइंग टू प्रेस इट. ये बहुत सुंदर है ये वाला ब्रश. इसमें दो ही शेड्स आते हैं डियोर ने दो ही कटे हैं उन्हें ज़्यादा मेहनत नहीं की थी. एक पीच कटिया जितने तक मैंने लगता है क्योंकि सानू जो मार्केट अवेलेबल हो रहा है एक पीच हो रहा है एक पिंक हो रहा है.
ओके नाउ दिस इज डन। हर कह रहे नोस्ते ला लेने मैंने लगता है इट लुक्स नाइस एंड क्यूट एंड प्रिटी। अज मैं पिंक कलर का आउटफिट पाया एंड दिस इज फ्रॉम शी मोड। बहुत ही क्यूट आउटफिट है, लास्ट दिखाऊंगी तुम्हें फुल ओवरऑल लुक कि है। बट जब मैं पिंक पानी हाँ या मैं ब्लूज पानी हाँ कोई भी ब्राइट शेड्स पानी हाँ मैं गोरी चिट्टी सोहनी लगती है मैं लगता है। सो हूँ यूज़ कर रही हूँ ब्रोज ली है पेंसिल, दिस इज़ वेरी वेरी रीजनेबल। मैं यूज़ कर रही हूँ मास की पेंसिल। पहले तो हमेशा अपने ब्रोज न क्लीन करो यार, ये बहुत जरूरी है। तुम पहली पेंसिल यूज़ करना शुरू कर दो, एक बार क्लीन कर लो एंड उस तो बाद साइड फिलिंग करनी शुरू करो, इतने इतने गैप्स ऑफ फिल करो पहले एंड फिर फ्रंट पर जाना। ओके गाइज ना गैप्स बहुत ज़्यादा तो मैं अच्छी लगती हैं ब्रोज जड़ियाँ थोड़ियाँ जिया सॉफ्ट बनी होती हैं, बट आई हैव टू लाइक फिल करना पैदा मैं आवला गैप, इट डजन लुक नाइस। सॉफ्ट करिए थोड़ा यहाँ और वेरी सॉफ्टली छोटे छोटे स्ट्रोक्स नाल तुसी करना है अपना फ्रंट नो फिल। ओके सारा दिख रहा कि तुम सारा दिख रहे हैं इधरली साइड भी कर लेने हो। ब्रोज के टाइम जो मैं ज़्यादा बोल नहीं सकती क्योंकि यू नो जो ज़्यादा डार्क हो जाए तो नहीं चंगे लगते, जो लाइट हो जाए तो नहीं चंगे लगते, ये बड़े परफेक्ट होने चाहिए है ना बच्चों। एंड तुम सारे सीख रहे हो अच्छे तरीके नाल, तो सारे पहले मैंने दसो मेरी वीडियोज़ देखते हो उस तो बाद किन्ने लोग है जो वही चीज़ करते हैं और बहुत सोहना इफेक्ट आता जो तुम मेकअप करते हो, ये जरूर मैं दसो ताकि मैं अपने सिखा का वे होर बैटर कर सकता थोड़े सारे लिए। पहले कर लिए फिर थोड़ा जहा होर रह गया। ओके सो हूँ यूज़ कर रही हूँ मैं डार्क ब्राउन शेड है एनास्टासिया का एंड इदा मैं वाला शेड बहुत यूज़ करती हूँ एंड जितने भी थोड़े बच्चे कुछ गैप्स है जरूर फिल कराँगी ताकि ब्रोज होर ज़्यादा बैटर और सोने लगन। गाइस पीछे की आवाज़ अवॉइड करना बिकॉज इवान मेरा बेटा बहुत ज़्यादा लड़ता है सारे नाल, ये बहुत लड़ाका बच्चा जमया मैं, ये हर एक नाल लड़ता ही रहता है। ओके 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 ठीक है। ओके सो ब्रोज हो चुके ने, हुण असीं करांगे अपनी आईज़। सो सब तो पहले मैं कंसील कर लाँ आईज़ नूं। सो गाइज अज मैं तुहानूं एक न्यू पैलेट दिखा रही हाँ फ्रॉम फ्रे 52, बहुत सोहनी पैलेट है, इट्स रियली अमेजिंग सुपर क्यूट। ये मैं क्यों चूज़ की बिकॉज आई एम वेयरिंग पिंक और इस बहुत सारे है शेड्स ऑफ पिंक। मैनू पर्सनली बहुत सोहनी लगी पैलेट। सब तो पहले आप यूज़ करेंगे एक लाइटर शेड, चलो बेसिक स्टार्ट करते ना। सब तो पहले आ वाला शेड हल्का है लैके ना एक बार लिप्स ते लगा लेने हैं ता कि इधर उधर कुछ भी चीज़ ना भज्जे। ओके नाउ आई एम गोइंग टू टेक अ लाइटर शेड एंड आई एम जस्ट गोइंग टू ब्लेंड इट पूरी लिड ते, ठीक है लाइटर शेड फुल लिड ते डैब कर रही हाँ। मैं लेंसेज हमेशा लास्ट विच लगानी हूँ बिकॉज आई फील लाइक कि मैनू साफ ज़्यादा दिखता है। लाइट शेड लेता और उन्हें अच्छे तरीके नाल छाप किया ताकि मेरी अखा होर बड़िया बड़िया लगन। ओके डन विद द लाइट शेड, ये इजी बिजी वे है। फिर मैं एक डार्क शेड लेता सेम ब्रश नाल ही डस्ट ऑफ किया एक्सेस एंड उस तो बाद मैं अपने आउटर कॉर्नर नू किया ब्लेंड सी। ओके थोड़ा जहा होर इंटेंस कर रही हूँ इस कलर नूं ताकि होर सोहनिया लगन मेरी अखा और इदा लगे कि मैं मेहनत की अखा थोड़ी ज़्यादा। द ब्लेंडिंग स्टाइल इज़ लाइक इदा इदा करके हमेशा और हमेशा ट्राई करो ब्लेंडिंग पिछों स्टार्ट करनी है एंड गोइंग इनवर्ड्स एंड गोइंग इन एंड आउट। ओके इतों ना शुरू करे करो, इट डजंट लुक नाइस ऑल्सो सी।
उसके बाद ना नॉर्मल येलो लाइट स्विच भी दिखाऊंगी, जो एक्चुअल स्टूडियो लाइट स्विच से मेकअप करते हैं ना, वो थोड़ा बेटर लगेगा, हो ज़्यादा इंटेंस मेकअप दिखूंगा तो थोड़ा इंटेंस किया था। और मैं थोड़ी पिंक पिंक अखाँ की थी, पता है मेरा मन कर, वैसे मैं इतने जल्दी इदा कलरफुल मेकअप कट करती हूँ, बट आज मेरा मन से का पता नहीं क्यों, मैंने पैलेट देख के बड़ा मज़ा आ रहा था। ओके एक छोटा या वो छोटा ब्रश ले, आई एम गोइंग टू टेक दिस लिटल डार्कर शेड एंड आई एम जस्ट गोइंग टू प्रेस इट टूवर्ड्स द आउटर कॉर्नर, सिर्फ थोड़ा थोड़ा ले रही हूँ, और सिर्फ आउटर कॉर्नर, मैंने ऊपर नहीं लेके जा रही। मैं ज़्यादा नहीं चाहती मैं कलरफुल जा करके जाऊँ, मैं इधर वैसे पर्सन है भी नहीं, मैं जितना सॉफ्ट हो सके उतना सॉफ्ट ही मेकअप रखती हूँ। एंड लाइनर्स तक अवॉइड कर लेनी है गाइस, मैं बहुत कट लाइनर्स लगा के जाने में कितने जाना हूँ, मैं ट्राई कर दी, मैं ऐसे ही चलते मैं थोड़ा थोड़ा मेकअप करके। ओके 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 जो लास्ट विच तुम्हें कभी भी ब्लेंडिंग करनी है, टेक एनी बिगर ब्रश, टेक एनी फ्लफी ब्रश एंड जस्ट ब्लेंड एवरी थिंग, सारा कुछ घुमा दो एक बार लिए, वधिया हो जानी ब्लेंडिंग। हुण की करन लगी हूँ मैं, शायद मैं आज लाइनर नहीं लगाऊंगी, सो आई विल बी टेकिंग अ शिमर शेड, आई विल बी टेकिंग दिस शेड, मैंने बहुत सोहना लग रहा है अट्रैक्टिव जहा, एंड आई एम जस्ट गोइंग टू ब्लेंड दिस सेंटर पे। सी लुक्स नाइस नो, फिर तो ले रहा हूँ नहीं शेड, लग रहा ही शेड है, इट हैज़ ब्लू, इट हैज़ एक ब्लू भी है विच ग्लिटर भी है, सारा कुछ हैगा, पिंक एंड ब्लू का कॉम्बिनेशन वैसे बहुत सोहना लगता, सो वेरी सॉफ्टली आई एम डैबिंग इट, और फिंगर्स नाल जिहड़ी डेप्थ आती है आईज़ की, वो बहुत ज़्यादा सोहनी लगती है, एंड यू कैन अवॉइड द लाइनर्स, क्योंकि लाइनर्स तो बिना भी मेकअप बहुत सोहना लगता है, और जिन्हें लाइनर्स लगाने उस तो बाद लाइनर भी लगा सकते हैं। मैं ज़्यादा मेहनत पता की करती हूँ, मैं मस्कारा लगाने से, देखा फिर। ओके अखा दे नीचे आई एम गोइंग टू टेक दिस पिंक शेड, और अखा नीचे भी मैं हल्का हल्का लगा रही हूँ पिंक, बहुत सॉफ्टली, मैंने ज्यादा नहीं कलर चाहिए, पर मैं तुम पैलेट दिखाना चाहती, इट्स वेरी क्यूट यार, बहुत ज्यादा सोहनी, सी इट्स ऑलमोस्ट डन। और मैं एक थोड़ा सा हाईलाइटिंग वास्ते शेड लूँगी, आई एम गोइंग टू चेंज माई पैलेट। ओके अल अल ने मैक द हाईलाइट, इट लुक्स नाइस ऑल्सो, मैक द हाईलाइट लिता और बहुत ज़्यादा हल्का हल्का अपने हाई पॉइंट्स पे लगा लिया, लाइक इन अ कॉर्नर्स पे, एंड देन मस्कारा लगाऊंगी फटाफट। गाइस हमने तो मजाक ही हो गया सी, मेरी फोन की मेमोरी फुल हो गई थी, थोड़ा ही मैं लगता इधर उधर हिल गया होना एंगल भी। ओके इट्स ओके कोई गल नहीं, हूँ आप लैश कर्ल करा एंड गुड अमाउंट ऑफ मस्कारा लगा रही हूँ। सो गाइज ऑलमोस्ट डन विद द मस्कारा, पूरी मेहनत की जिन्ने की भी होया, एंड मस्कारे के बाद लिपर लगाते हैं। मैं तो दो दो मस्कारे यूज करती हूँ, मतलब एक का माउंट अच्छा लगता है तो दूसरे का यू नो प्रोडक्ट अच्छा है, सो दोनों में मिक्स करके ला ली दिया है। ओके सो लिपर लिए पक्की लिए यार, मैं ना सच्ची दोस्तों मैं बहुत ज़्यादा पिंक पिंक नहीं करूँगी लिपर, बिकॉज ऑलरेडी आईज पिंक है, चीक्स पिंक है, तो मैं न्यूट्रल रखूँगी फॉर दिल लिप्स, और पहले तो लिप लाइनर लग जो अपन कितने रखे यार नहीं। ओके सो मैं अपने वीडियोज से इंस्टाग्राम जो मैंने फॉलो कर देने के आ वाला लिप लाइनर मैंने पर्सनली आजकल बहुत अच्छा, दिस इज फ्रॉम क्यूटी ब्यूटी, सब तो चीज़ है ये रोटेट होने वाला है, तो शॉप शुप करने की टेंशन वेंशन खत्म, मैं कोई लिप बाम नहीं लगाया गया, इस देखो क्रीमी कितना है, और जब तो मैं यूज कर रही हूँ एक बार भी टूटन वाला कोई भी चीज नहीं होया। See, the shade is so pretty. The shade is 6. So
सो गाइज जल्दी जल्दी पेज नू मेरे वधाओ, फटाफट सबसक्राइबर हो जाते आओ। मैं लोगों नू सिल्वर बटन दिखाना चाहती हूँ। ओके मजाक मजाक ओके। सी इट्स नाइस नो, दिस इज फ्रॉम क्यूटी ब्यूटी, ठीक है। और द शेड इज सिक्स, इधर सिक्स शेड इज रियली नाइस। ये सारे ते जाएगा, जेडे गोरे चिट्टे बंदे भी है ना उन्होंने भी लिपलाइन करोगे बहुत सोहनी और न्यूट्रल जाएगी। ओके सो ब्राउन लिपलाइन के लिए हम, मेरा मूड हो गया चेंज, तो मैं कलर सोना मैंने लग गया 808, ये है काइली का एंड इट इज मोर टूवर्ड्स पिंक, बट दोनों का कॉम्बिनेशन वर्क्स अमेजिंग। आजो स्मार्ट लग रहा है, सोने यार कितने टाइम बाद में आने थे, पर अच्छी लग रही है, नाइस क्यूट। हेलो बोल दो गाइस, क्लोज अप अच्छा है ना कलर, गाइस मैं काजल लगाया वाइट कलर का, हुन मैं लगा रही हूँ नाउ डेज माय फेवरेट फेवरेट रेयर ब्यूटी। यार प्रोडक्ट्स वधिया बनाती है यार, बहुत से हाइप है गाइस, सी द ग्लो, ओए नी बल्ब। क्या आपको ये ऐसा ग्लो चाहिए अपने फेस में जैसे लगे कि बल्ब चल रहे हैं, तो आप एक रेयर ब्यूटी का हाईलाइट में इन्वेस्ट कर सकते हैं गाइस। एक्चुअली इट्स रियली नाइस यार, इदा लग रहा है जिदा बस मैं ही मैं हाँ, पार्टी तो मैं ही चमकन वाली हाँ, मैंने और किसी तो वैसे भी लेना देना नहीं हजे तो, मैंने सिर्फ अपने ग्लो ना मतलब है। तो ये देखिए मैं है तो कोई भी कॉन्टोर प्रोडक्ट नहीं यूज़ किया, कुछ ज़्यादा ही ओह बल्ब वांग चमक रही है, नाक तो थोड़ा या हल्का हल्का लाइट करना, बट आई रियली लाइक इट, आई जस्ट लव हाईलाइटर, आई थिंक इट्स समथिंग जो मैंने खुशी देता है जब मैं हाईलाइटर लगानी हूँ, और हाईलाइटर एक अच्छे हाईलाइटर इन्वेस्ट करना मैं बहुत ज़्यादा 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 बिलीव करती हूँ। हाईलाइटर्स मैं कभी भी इदा नहीं देखती कि हाँ भाई नॉर्मल मिल जाए बजट फ्रेंडली मिल जाए, ना सब कुछ बजट फ्रेंडली यूज़ कर लूँगी। अगर हाईलाइटर मैंने कोई हाई एंड मिल रहा है ना तो मैं सब तो पहले हाई एंड ही रहूँगी। सो मैं रेयर ब्यूटी तो बहुत टाइम तो सुन रही थी, एज एन आर्टिस्ट ऑल्सो मैं भी किसी चीज़ पर इन्वेस्ट करना, मैं पूरा सर्च वर्क करके ही करूँगी, बट इरा रिव्यूज़ बहुत ही ज़्यादा अच्छे से, ना एम जस्ट गोइंग टू ब्रॉन्स माई फेस, मैं हल्का जो फेस में वॉर्म्स दे रही हूँ जिदा कि मैं बोलिया मैं अच्छा लगता है थोड़ा जा यू नो अपने कॉम्प्लेक्शन के कलर नू थोड़ा जा मीडियम जा रखना। सो ये यूज़ कर रही हूँ हल्का सा कंसील, ओके इस तो बाद में एरे ऊपर ही लगाने वाली हूँ हल्का जा बाम, अच्छा लग रहा है आपको। लेंस पाके आई फिर मैं तुम्हें दिखानी अपना कंप्लीट लुक। सो गाइस ये है मेरा कंप्लीट लुक, आई होप आपको ये वाला लुक बहुत अच्छा लगा होगा। मैंने इयररिंग्स डाली हैं, वाइट वाइट कलर का काजल लगा लिया है, बाल कर लिए हैं ओपन एंड मुझे तो बहुत सोहना लगा मेरा लुक, थानू तो कदा लगे मेरा लुक तो नीचे जरूर करके दसना, और जिथे तो तुसी सारे जाने देख रहे हो कमेंट भी करना, सानू कोई पता चले कितने कितने व्यूअर्स है साढ़े कि जगह तुसी सारे जाने देख रहे हो, तो मैं सारे कहना चाहनी हूँ मेरी होर भी बहुत सारी वीडियोज़ आ रही हैं, और मैं इदा ही फ्रेंडली वीडियोज़ सारे नाल बनाते रहूँगी, अपने लुक्स शेयर करती रहूँगी ताकि तुसी भी बहुत ईजी बिजी वे नाल सीख सको। बहुत थोड़े टाइम बहुत ज़्यादा प्यार मिले और मैं एक्सपैक्ट कर रही हूँ मैंने होर जल्दी जल्दी लोग सबसक्राइब कर सारा पेज में होर ग्रो कराओ, ग्रो करने से की करना है जो नवे वाले बंदे ने वो सबसक्राइब करो लाइक करो शेयर करो ताकि होर सबसक्राइबर आन, यही करते रहो तो सानू वधाते रहो तो सानू प्यार देंदे रहो, चल देन बाय।